अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद कदीर फ़ानी ऑटो लाहौर से। तो भाई मेरे पास गाड़ी लेके आए हैं दोनों। इसके इंजन के अंदर ना काफ़ी ज़्यादा आवाज़ थी, जैसे रेस देते थे बहुत ज़्यादा इंजन का साउंड था। तो गाड़ी की मैंने ट्यूनिंग की है। पहले मैंने वीडियो नहीं बनाई, फिर मैंने कहा आपके साथ शेयर करना। इसके प्लग फुल ब्लैक थे, जो फ्यूल भी ज़्यादा खा रही थी, साउंड बहुत ज़्यादा था गाड़ी के अंदर। अब इसकी मैं सेटिंग करके ये गाड़ी का सारा सेटअप बना के गाड़ी स्टार्ट मैंने कर दी है। अभी अल्हम्दुलिल्लाह इसकी ट्राई करेंगे। ये कस्टमर को चेक कराने के बाद फिर मैं आपको बताऊंगा गाड़ी का साउंड हर चीज़ क्या पोजीशन है इसकी। गुड़ का पेगा मैंने दिखा गया। ये मेरे पास से गाड़ी आई है आवाज़ के लिए, लेकिन ये गाड़ी का कारपेट इन्होंने मजंग से करवाया है, लेकिन ये कारपेट कोई मिक्सचर नहीं मान रही। गाड़ी की फ्यूल भी बहुत ज़्यादा ले रही है, तो मैं अपने तौर पे इसकी सेटिंग कर रहा हूँ। हाँ, ये कारपेट भी इसका चौक है, कोई किसी किस्म की मिक्सचर नहीं मान रही गाड़ी, स्मोक भी छोड़ रही है। अभी मैं इसकी सेटिंग करके गाड़ी का फाइनल करता हूँ। कस्टमर से फिर बात करके मैं आपको बताता हूँ कि इसकी आवाज़ ख़त्म हो गई इंजन। ये भाई मेरे पास गाड़ी लेके आए थे, इसके इंजन के अंदर बहुत ज़्यादा आवाज़ थी। 3-4 दिन, कितने 5-6 दिन हो गए पहले आए थे। किसी ने भेजा था तो मैंने इनको सेटिंग करके दी है, इनकी ट्यूनिंग की है गाड़ी की अल्हम्दुलिल्लाह। अब ये गाड़ी खुद ही चला रहे हैं। हाँ जी भाईजान बताएं, आवाज़ आ रही है अब पहले जो था ट्यूनिंग से वो बहुत ज़्यादा आवाज़ थी, फील बहुत ज़्यादा अंदर बैठी होती थी। ऐसे लग रहा था जैसे गाड़ी की क्रैंक की आवाज़ है, इंजन के अंदर बहुत ख़तरनाक किस्म की आवाज़। बिल्कुल ऐसे ही है। मैं भाई के पास आया हूँ, इन्होंने माशाल्लाह बहुत अच्छा काम किया है और काफ़ी हद तक जो है ना आवाज़ बिल्कुल स्मूथ हो गई है गाड़ी में, और मज़ा आ रहा है गाड़ी चलाने का। ये इनका काम हो गया है, ये खुश हैं माशाल्लाह। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना। फेसबुक पे मेरा पेज हो के। अल्लाह हाफिज़।